जय हिंद दोस्तों। यूपी पुलिस द्वारा आपके लिए बहुत बड़ा खुशखबरी आ गई है। जी हाँ, उत्तर प्रदेश ने जो आपके लिए वैकेंसी निकाली थी एसआई का कॉन्फिडेंशियल का, तो उसका टाइपिंग डेट आ गया। कहाँ से एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, कब है आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा, कब है और कितना जो पोस्ट निकला था, सब कुछ आपको इस डिटेल से बताया जाएगा। इस वीडियो में ध्यान से देखिएगा। और कैसे डाउनलोड करना, अगर आप है जो प्रैक्टिस करना चाहते हैं हिंदी या इंग्लिश टाइपिंग, तो वो भी आपको इस वेबसाइट पर बताया जाएगा। उसके पहले हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए, ये आज का ही आया, देखिए थोड़ा देर पहले, ये 13 अक्टूबर 2022 आज का डेट है। तो आपके शुरू से पढ़ के बताते हैं कि क्या चीज़ है। कह रहा है कि अंतर्गत कंप्यूटर टंकन जो टाइपिंग होने वाला है, परीक्षा हेतु परीक्षा तिथि, समय, अभ्यास डेट संबंध में सब कुछ डिटेल से बताइएगा। तो आपको पढ़ के बताते हैं। कह रहा है कि टोटल पद है जो पुरुष एवं महिला के लिए उत्तर प्रदेश पुलिस में उप निरीक्षक मतलब एसआई जो कॉन्फिडेंशियल के 295 पदों पर निकला था, जिसमें डिवाइड कर दिया, मतलब इतना इतना सारा है। तो कब होने वाली है आपका एग्ज़ाम, और पहले सेंटर बता दें तो लखनऊ के परीक्षा केंद्रों पर होगी, लखनऊ में होगा और परीक्षा केंद्र पर, ठीक है। उनके बहुत सारे सेंटर हो गए। तो 18/10/2022 से आयोजित होगी और 20 तारीख तक, मतलब 3 दिन चलेगा, 20 तक है। तो इसी का अथी पर होगा। अब बात करें कि आपका एडमिट कार्ड कब आएगा, तो एडमिट कार्ड इसी के मेन वेबसाइट पर आएगा, जो यूपी पुलिस का मेन वेबसाइट है। उसको 15/10/2022 यानी आज के बाद 2 दिन बाद, मतलब आज है 13, तो परसों आ जाएगा, 15 से चढ़ा देगा, 10 बजे अपलोड होंगे, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। वो भी बताया जाएगा कैसे डाउनलोड करना। अब प्रैक्टिस लिंक के लिए तो इस पे प्रैक्टिस है, ये आप इसके मेन वेबसाइट पर जाइएगा तो इस पे है जो प्रैक्टिस लिंक भी दिया हुआ है, ठीक है। हिंदी में करना चाहते हैं या इंग्लिश में, तो उस पर कर सकते हैं। अब बात करें कि आपका है जो कब होगा एग्ज़ाम, किस तारीख को कब होगा और किस डेट को कब होगा, सब कुछ बताया। चलिए बताते हैं आपको डिटेल से। वो लिस्ट है जो आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये रही आपका लिस्ट। आपको पढ़ के बताते हैं कि लिस्ट ऑफ कैंडिडेट फॉर टाइपिंग टेस्ट एसआई कॉन्फिडेंशियल, एएसआई मिनिस्ट्रियल, एसआई अकाउंट्स, जो इतने पद निकले थे। अब बात करें कि जिनका जिनका रजिस्ट्रेशन नंबर, आप यहाँ से सर्च कर लीजिएगा, रोल नंबर भी सर्च कर लीजिएगा, नाम भी ज़रूरी मिला लीजिएगा। अब देखिए, जैसे कि इनका कोई अतुल कुमार है, तो अतुल कुमार का इतना है, इनका 18 तारीख का एग्ज़ाम होगा। आप कब बुला रहा है, एग्ज़ाम टाइम है जो 10 बजे से 11 बजे रहेगा, ठीक है। आज जो फॉर्म भरे थे ये है इनका। तो इस तरह है जो आप चेक कर सकते हैं। टोटल की बात करें, टोटल कितना कैंडिडेट है, 295 मतलब वैकेंसी निकले। तो इसमें है जो 5,863 कैंडिडेट है और इसी में 295 को लिया जाएगा। तो आप है जो पूरी तरह से तैयारी कीजिए। आज मतलब 5 दिन बाद आपको टाइपिंग लिया जाएगा। तो थैंक यू फॉर दिस वाचिंग। ये वाला चाहिए तो आपको हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर